रात को चला से थोड़ा सा आगे हमें यहाँ पे स्टे करना पड़ा था और तकरीबन हमें यहाँ पे 11:30 बज गए थे। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे कैंपिंग की है, सोए हैं रात को। काफ़ी बारिश वगैरह भी हुई है, इस टाइम मौसम बहुत अच्छा है और जो व्यू देखने को मिल रहा है दिल गार्डन हो गया। बहुत प्यारा व्यू है, बहुत अच्छा वेदर, बहुत अच्छा चल रहा है। अच्छा जी, इस टाइम हम लोग पहुंच चुके हैं जी गोरीकोट क्रॉस करके। गोरीकोट ब्रिज क्रॉस किया और यहाँ हम खड़े हुए हैं इस जगह पे। यहाँ से अभी हमने आगे जाना है रूपल फेस टर्शिंग, जो वहाँ के नांगा पर्वत बेस कैंप है। कैंप 1 तक बाइक भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो है बट चला जाता है, तो हम उधर जाना चाह रहे हैं बेसिकली। और साथ साथ व्यू इंजॉय करें। बहुत प्यारा और बहुत आला व्यू है। वो बैक पे एक ऑफ रोड नज़र आ रहा है, उस रोड पे हमने जाना है और यहाँ से ही चलते आगे जाएंगे। व्यू भी बहुत अच्छा है, ट्रिप भी हमारा बहुत अच्छा जा रहा है। वेदर इस बार स्टोर का बहुत मज़े का। और
ये सुबह सुबह नंगा पर्वत पे धूप की पहली किरणें पड़नी शुरू हो चुकी हैं और ये व्यू आप देख रहे हैं नंगा पर्वत बेस कैंप से। बहुत मज़ा आया, बहुत ही मज़ा आया। ये ज़िंदगी के यादगार तरीन जो व्यू थे उनमें से यादगार तरीन लम्हात में से एक है। बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारा ये ट्रैक बेकार नहीं गया। ट्रैक भी बहुत मज़े का था, बाइक चलाने का भी मज़ा आया और ये जो देखने को मिल रहा है इसने तो दिल गार्डन गार्डन कर दिया। नांगा पर्वत बेस कैंप से कैंप 1 की तरफ चलते आ रहे हैं और हाइक मज़े की स्टीप थी काफ़ी, एक स्टीप तो क्रॉस कर ली है। अब आगे चलते जा रहे हैं। रास्ते में कुछ यॉक भी देखने को मिल रहे हैं। व्यू वैसे बहुत प्यारा है और बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत प्यारा व्यू है। एडवेंचर से भरपूर ट्रैक, मज़े का। पहुंच चुका हूं जी नांगा पर्वत बेस कैंप 1 पे। बेस कैंप से कैंप 1 पे आ गए हम लोग और यहाँ थोड़ी देर स्टे करेंगे, सांस लेंगे, चाय का कप पियेंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे को निकलेंगे। जो मेन व्यू पॉइंट है वहाँ तक जाएंगे, फिर हम वापसी की डालेंगे इंशाल्लाह। नांगा पर्वत बेस कैंप पे हमें यॉक भी देखने को मिले हैं, जो कि मेरे लिए एक नई चीज़ थी। मैं भी जा रहा हूँ नांगा पर्वत कैंप 1 से latobay बेस कैंप की तरफ और वो मेरे दोस्त सारे नीचे कैंप 1 पे रुक गए, जो कि इससे आगे मज़ीद हाइक नहीं करना चाह रहे। लेकिन ये व्यू देख के सारी थकावट उतर चुकी है और ब्रेकें नहीं लग रही मेरी, रुका नहीं जा रहा मेरे से अब। सो मैं चल जा रहा हूँ। से एक साइड का ये व्यू आ रहा है और दूसरी साइड का व्यू थोड़ा सा डिफरेंट है, जो कि और ज़्यादा मज़ेदार और ज़्यादा हसीन है। और वो सामने रूपल 1 और रूपल 2 नज़र आ रही हैं। जहाँ तक जाने में तकरीबन, यहाँ पे हमारे भाई बता रहे थे कि 5 दिन आने जाने में कैंप 1 तक वहाँ पे लग जाते हैं सुमिट तक करके। और ये हैं जी पहाड़ों के मुर्शिद, पहाड़ों के दीवानों के मुर्शिद नांगा पर्वत। और यहाँ जाने का तो फिर अपना ही सेटअप है। यहाँ जाने का पता है, आने का कंफर्म नहीं है कि तुसी वापस आंदे जे साबित के नहीं। अभी इस टाइम मैं bazin ग्लेशियर के ऊपर से गुजर रहा हूँ, जिसे bazin पास भी कहते हैं, और जा रहे हैं हम latobay बेस कैंप की तरफ, जहाँ से रूपल 1, रूपल 2 और नांगा पर्वत, ये तीनों समिट वहाँ से ही होते हैं बेसिकली। और बस आगे जा रहे हैं हम लोग व्यू एंजॉय करते हुए, चलते चलते खुरामा। ये ग्लेशियर पे एक बहुत प्यारा सा पास आ गया, जो कि अभी हम क्रॉस करने वाले हैं। बड़ा मज़ा आ रहा है। अभी हमने bazin ग्लेशियर क्रॉस किया है, नांगा पर्वत के कदमों में निकल रहा है ये। और यहाँ से हम लोग जाके तो अभी ये इस पास से हम नीचे आ रहे हैं, ये bately पास आ गया और नीचे ये bately meadows हैं। यहाँ से हमने आगे कैंप पे जाना है। क्या नाम है जी कैंप का? latobay कैंप पे जाना है। और बस हम latobay बेस कैंप, और बस हम उसी के लिए अब रवाना हैं इंशाल्लाह 2 मिनट स्टे करके।
एक बार फिर से नांगा पर्वत हमारे सामने, और ये meadows हैं नीचे। यहाँ पे हम आए हैं, बहुत प्यारा व्यू था। इससे आगे अभी एक लेक भी है और ग्लेशियर, अब वो हम करना चाह रहे हैं। और उसके आगे हमने बेस कैंप जाना है, उसमें अभी देख रहे हैं, थोड़ा सा टाइम हमें लग रहा है। इस टाइम हम लोग हैं जी नांगा पर्वत के लातोबो फेस के सामने, और ये लातोबो ग्लेशियर है सामने। ये क्रॉस करना है तो इसके आगे एक लेक है, और उसके बाद बेस कैंप है मेन, जिस पे हम जा रहे हैं। मैं इस टाइम ये सीधी स्टीप क्लाइंब करके आ रहा हूँ, जो कि काफ़ी डिफ़िकल्ट था मेरे लिए, और काफ़ी तंग हूँ। अभी मैं फंसा हूँ तकरीबन कोई 5-6 मीटर का आया जो डायरेक्ट ऊपर है, लेकिन काफ़ी तंगी बनी हुई है मेरे लिए, और यहाँ से मैं जा रहा हूँ। लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मज़े का ट्रैक है। और वो रूपल 1 और 2 और ये नांगा पर्वत बड़े मज़े की दीदार दे रहे हैं आज तो। अभी यहाँ पे मैं और उमर भाई और अजीज़ भाई यहाँ पे खड़े हुए हैं ग्लेशियर पे, और हम लोग आए हैं, कितों आए हैं पता नहीं, कितों आए हैं, बेस कैंप से, लातोबे बेस कैंप से हम वापस आए हैं, और लातोबे लेक वगैरह भी देखी है। अब हम आए हैं और रास्ते में हम लोग फंस गए थे बिल्कुल सीधी स्टीप पे। हमने आसान रास्ता ढूंढने के लिए शॉर्टकट के चक्करों में उस बंदे ने शॉर्टकट ढूंढा है, यह बंदा आदे नाल सी ते मैं बिल्कुल फरिश्ता मेरे नालों लंघ के गया। तकरीबन को आधा घंटा फरिश्ता मेरे साथ साथ चला है भाई की प्रोग्राम है। तो मैंने बताया उसे भी नहीं यार हाले नहीं, तेरी मेहरबानी है, अल्लाह पाक हमें खैर खैरियत से लें। हमारे लिए ऐसे ही था कि हम लोग नांगा पर्वत के डेथ जोन से आए हैं। मैंने कुछ भी वीडियोस बीच में बनाई हैं, हमारे लिए वो डेथ जोन ही था नांगा पर्वत का, नहीं नाना पर्वत के हम डेथ जोन से आए हैं। अल्लाह पाक ने हमें बचा लिया खैर खैरियत से। शूज़ मेरे जो नीचे से टूट गए हैं, ग्रिप बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, ये हालत हो गई है जी मेरे शूज़ की, फट भी गए हैं, इनकी नीचे से तबाही निकल गई है और हाल ख़राब हो गया। हालांकि अच्छे ब्रांडेड शूज़ है, 350 दे लेसन लंडे चो, फिर भी नहीं चले, टूट गए।